मार है। इसमें से क्या कहते हैं बहुत बड़ी हानि हुई है, सारी फसल नष्ट हो चुकी है बुरी तरह से, 90% नष्ट हो चुकी है। कि सरकार से वैसे है कि हमें कुछ सहायता दी जाए। रहने वाले हो? पूटकी के रहने वाले हैं, पट्टी धारक हैं, पट्टी पे खेत दिया है। मेरा नाम रघुवीर सिंह है, निवासी नालाग्राम पचोखरा, टुल्ला तहसील से हूँ। 8 दिन पहले ओलावृष्टि हुई, उसमें किसान का 30-35% नुकसान था। और अब की बार हुई है रात, जहाँ तो 80% से कम ना आती, फसल बिल्कुल बर्बाद है। खाने पीने की लिए बहुत बड़ी मुश्किल खड़ी हो जाए किसानों के सामने। और अधिकारी की बात करो तो अधिकारी तो वहीं बैठे बैठे अपने फाइल पर काम पूरा कर देंगे, मैंने कहा जरूरत है आने की। अभी तो कोई आया नहीं, कहीं जाएंगे कहीं नहीं जाएंगे, किसी को मिलेगा किसी को नहीं मिला, ऐसा ही होता है, होगा ऐसा ही।